अच्छा यार, ये जो मॉडल है ना, इसका चार्जिंग आईसी जो है वो सारा ना सड़ गया हुआ है, ठीक है, चार्जिंग नहीं कर रहा। अब हम ना इसको ना डायरेक्ट जो है ना, इसको ना जंपर लगाएंगे। कोई भी मॉडल हो, इन्फिनिक्स, टेक्नो, ओप्पो, वीवो, हुआवे या आईटेल, वैसे ये आईटेल का है। डायरेक्ट जो बैटरी टर्मिनल थी, जो जंपर लगता है ना, वो मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। ये हमारे पास आ गया जंपर। सबसे पहले हम इसकी ना जो चार्जिंग पोर्ट है ना, वहाँ पे हम जंपर लगाएंगे। चार्जिंग पोर्ट का जो भी चार्जिंग जो आईसी लगा होता है ना, उसको हमने पहले रिमूव करना है, ठीक है। रिमूव करने के बाद उसकी जगह पर हमने ना जंपर कर देना सिंपली, ठीक है। ये मैंने ये जंपर कर दिया, ठीक है। और इसका जो बैटरी टर्मिनल है, इसके बैटरी टर्मिनल के ऊपर एक जंपर करना है। देख लेना कि नेगेटिव और पॉजिटिव। वैसे ऑल मॉडल का जो ऊपर वाला जो पॉइंट होता है वो नेगेटिव, वो मेरे ख्याल से पॉजिटिव होता है। नहीं नहीं, हाँ ये पॉजिटिव ही होता है। ये पॉजिटिव हम लगाएंगे, ठीक है। जो नेगेटिव वाला जो हिस्सा आएगा वो नीचे वाला हिस्सा आएगा। ऊपर वाले हिस्से पे हम पॉजिटिव लगा लेंगे। ये ऊपर वाला और नीचे वाला लग गया है। एक ऊपर पॉजिटिव लगाया है और ये नीचे नेगेटिव लगाया है। मैं आपकी इसकी चार्जिंग चेक करवाता हूँ, ठीक है। चार्जर दिखा। स्टॉप कर दे।